रहे हो बाबू? मैं कुछ बोलना तो नहीं चाहती क्योंकि मेरी आवाज़ बहुत ख़राब है, लेकिन मैं फिर भी बोल रही हूँ कि मैं मेरी फ्रेंड के यहाँ जा रही हूँ। एक्चुअली मेरी फ्रेंड के घर पे दूसरी फ्रेंड आई हुई है, उसका एक्चुअली कोई साइंस का चार्ट है, तो उसमें मेरे को हेल्प करने के लिए। एंड आपको पता है मम्मा ने आज आपके लिए फास्ट रखा है। आई नो। तो आप जल्दी आओगे और आपके बाल वहाँ जाके खोल देना क्योंकि बहुत ज़्यादा गीले हो रहे हैं, नहीं तो आपको वैसे भी सर्दी हो रही है ना। ओके, जाके खोल देना। बाय। और ये देखो गाइज़, ये विवेक मेरे लिए वाटरमेलन लेके आए हैं क्योंकि आज मेरा फास्ट है अहोई अष्टमी का। हैप्पी अहोई अष्टमी टू ऑल ऑफ़ यू। और आज के दिन भी पानी नहीं पी सकते, जैसे करवा चौथ में नहीं पी सकते। सो मेरे लिए वाटरमेलन ला के रखा है इन्होंने और मैं इसे फ्रिज में लगाने जा रही हूँ सो दैट मैं आफ्टरनून में खा सकूँ, तो थोड़ा प्यास नहीं लगेगा, कम लगेगा क्योंकि ये वाटरी होता है। और ये मेरे कपड़े धुले हुए रखे हैं, स्पिन करके रखे हैं, अभी मैं और मेरी हाउस हेल्पर दोनों डालेंगे बाहर। गाइज़ ये मेरा स्टोर रूम का क्लीनिंग कंप्लीट हो गया ऑलमोस्ट। बहुत गंदा हो रहा था गाइज़, बहुत दिनों से मैं सोच रही थी लेकिन मुझे टाइम ही नहीं मिल रहा था। सो आज मेरी हाउस हेल्पर ने और मैंने मिलकर इसको क्लीन किया है। हाउस हेल्पर ने ज़्यादा काम किया है क्योंकि आज है मेरा फास्ट, उपवास है मेरा अहोई अष्टमी का, जो बच्चों के लिए करते हैं, जैसे मैंने आपको बताया था। सो आज मेरा व्रत है और इस व्रत में भी पानी नहीं पीते हैं। सो इसीलिए ज़्यादा काम उसने किया है, थोड़ा सा काम मैंने किया है। और वैसे मैंने बहुत काम किया है, कपड़े वपड़े धोए हैं, मैं दिखाती हूँ आपको। सो ये मेरे स्टोर रूम की सफाई आज की हम लोगों ने। ये जो मेरा शेल्फ है, इसमें मेरा सारा ग्रॉसरी वगैरह रखती हूँ। यहाँ मेरे सोप्स और यूटेंसिल वाले सोप्स एंड कपड़े वाला सोप, नहाने का सोप, कोलगेट एंड हैंड वॉश एंड डिश वॉश। यहाँ पे रखे हुए हैं राइस एंड ये जो मिठाई मैं लाई थी दिवाली के लिए, देन इसका मैं बनाने वाली हूँ चिवड़ा घर पे। और सब रैंडम स्टफ़ है। ये मिठाइयाँ हैं, मैं 2 लाई थी उस दिन, आपको बताया था, 2 और जाके लेके आई हूँ मैं कल। सो टोटल 4 हो गए हैं। और ये मैं कल लेके आई थी रिलायंस से। दिस इज़ अ खट्टा मीठा चिवड़ा फॉर जयपुर। हम लोग जब जयपुर जाएंगे तब इसको यूज़ करने वाले हैं, ऐसा विवेक बोल रहे थे। और ऊपर ये सब हेयर ऑयल्स वगैरह। सो ये देखो गाइज़, यहाँ पे कपड़े पड़े हुए हैं और दूसरी बालकनी में भी हैं। और गाइज़ इस बालकनी में भी बहुत सारे कपड़े पड़े हुए हैं, देखो आप, विवेक की शर्ट्स एंड ऑल, बहुत कपड़े हैं। इतने कपड़े हैं कि मुझे एक के ऊपर एक डालने पड़े हैं। सो आज मॉर्निंग से मैंने बहुत सारा काम किया है। फास्ट है लेकिन बहुत काम किया है, कपड़े धोए हैं, देन ब्रेकफास्ट बनाया ये लोग के लिए, अभी लंच बना रही हूँ। और मेरे लंच की भी तैयारी मैंने करके रखी है, दिखाती हूँ आपको। सो आज का जो व्रत है उसमें पानी नहीं पीना है, जैसे करवा चौथ के व्रत में नहीं पीते हैं, बट फलाहार खा सकते हैं, यानी व्रत का खाना खा सकते हैं और चाय भी पी सकते हैं, फ्रूट्स भी खा सकते हैं। सो यहाँ पे मैंने मेरे खाने के लिए अभी पीछे से जो आवाज़ आ रही है अभी की आ रही है, खेल रहा है वो, ये मैंने साबूदाने भिगो के रखे हैं मॉर्निंग से मेरे लिए। और यहाँ पे मैंने ये आलू बॉईल करके रखे हैं फॉर मी एंड ग्रीन चिली काट के रखी हुई है। सो ये मैं मेरे लिए साबूदाने की खिचड़ी बनाने वाली हूँ अभी, वो खाऊंगी। और सुबह में चाय पी थी और विवेक मेरे लिए वाटरमेलन लाया, वो मैंने आपको दिखा दिया, वो मैं दोपहर को बैठ के खाऊंगी सो दैट थोड़ा सा प्यास कम लगेगी। क्या खेल रहे हो दोनों? संडे मंडे खेल रहे हो? हाँ, बोल। छोटू कहाँ से आया है? छोटू 4th फ्लोर से आया है। हाँ छोटू, व्हाट्स योर नेम बाबू? व्हाट्स योर नेम? अब वो गिर जाओगे आप, अब वो गिरोगे आप। यहाँ पे मैंने डाला है ये तेल मेरे साबूदाने की खिचड़ी बनाने के लिए, और इसमें मैंने थोड़ा सा घी भी डाला है गाइस, आधा आधा मिक्स किया है। बहुत सारे लोग सिर्फ घी में बनाते हैं बट मैंने आधा आधा मिक्स किया हुआ है। और ये मैं लेके आई हूँ व्रत वाला नमक आता है, सिंधा नमक बोलते हैं उसे, ये वो लेके आई हूँ। और बाकी तैयारी मैंने आपको दिखा दी, हरा धनिया काटना बाकी है, वो मैं काट लूँगी अभी। और इसमें डालूँगी मैं थोड़ा सा ज़ीरा पड़ेगा। सो चलो स्टार्ट करते हैं, मैं दिखाती हूँ मैं कैसे प्रिपेयर कर रही हूँ मेरे व्रत का खाना। और यहाँ साइड पे बन रहे हैं विवेक के लिए और बच्चों के लिए राइस और दाल बनाई है। ज़्यादा मैं कुछ नहीं बना पाई क्योंकि आज बहुत सारी क्लीनिंग भी की है और मेरा फास्ट भी है, ये भी बनाना था, सो इसीलिए इतना ही बनाया है। सो चलो स्टार्ट करते हैं बनाना। और ये जो साबूदाना है गाइस, इसको मैंने ऑलमोस्ट 3 से 4 घंटे तक भिगा के रखा है। थोड़ा सा पानी डाला था बस, इसके ऊपर तक आ गया था उतना, और मैंने 2-3 घंटा भिगोया है, इसलिए पूरा फूल चुका है और बिल्कुल भी पानी नहीं है इसके अंदर, पूरा सूख गया है। सो बहुत सारे लोग इसमें, पीछे की आवाज़ों के लिए पार्डन, ये अभी खेल रहा है बाहर।
सो इसमें आप चाहे तो इसमें मूंगफली भी डाल सकते हैं या मूंगफली का चूरा भी डालते हैं कुछ लोग क्रश करके, बट मैं नहीं डालती हूँ, बहुत हैवी हो जाता है। सो चलो प्रोसेस बताती हूँ मैं कैसे प्रिपेयर कर रही हूँ। सो ये मिर्ची मेरी अच्छी तरह से फ्राई हो गई है। मैंने मेरे साबुदाने के ऊपर ही सेंधा नमक डाल दिया है और अब मैं इसमें डालूँगी आलू सबसे पहले, जो मैंने उबाल के रखे हुए थे और हल्के हल्के से फोड़े हैं, बहुत ज़्यादा फोड़े नहीं हैं। तो पहले आलू डाल देना है एंड उसके बाद डालना है इसमें साबुदाना। आपको भी चाहिए बाबू को? हाँ, इसके लिए पूरा डाल दो। अच्छा ठीक है। सो इसको इस तरह से हिलाते रहना है कम से कम जब तक ये तेल नहीं छोड़ देगा। और थोड़ा सा स्टिकी हो जाता है ये जब ये प्रिपेयर होने वाला होता है। तो ये देखो ये नीचे चिपकता बहुत है। सो आपको बनाते हुए ध्यान रखना है कि आपको इस तरह से चमची को चलाते रहना है नीचे तले से लगा के, सो दैट ये चिपके नहीं नीचे ज़्यादा। सो जब ये बनके तैयार होगा तो आपको पता चल जाएगा, क्योंकि ये तेल छोड़ देगा एंड सेकेंडली चिपक जाएगा आपस में। ये जो भी खिला खिला है उतना ज़्यादा खिला नहीं रहेगा, थोड़ा चिपक जाएगा। सो चलो दिखाती हूँ मैं आपको। इसको मुझे चलाना पड़ेगा अभी, तो मैं कैमरा ऑफ करती हूँ और बन के तैयार होता है तब दिखाती हूँ आपको। सो गाइज़ अभी ये हाफ़ कुक हुआ है, अभी और कुक होगा। अभी इसको और चलाना पड़ेगा। इसको ना गाइज़ एक बात का ध्यान रखना है बनाते हुए, चलाना बहुत पड़ता है। ये देखो ये नीचे थोड़ा थोड़ा चिपक रहा है, आप देख रहे होंगे। सो इसको बार बार छुटाते रहना है इस तरह से। ये मैंने मेरे मम्मी से सीखा था, जैसे मेरे मॉम बनाते थे। आई स्टिल मिस मेरे मॉम मुझे बना के खिलाते थे जब मेरा फास्ट होता था। आज मैं खुद बना रही हूँ उसी स्टाइल से। सो इसमें मैंने थोड़ा सा धनिया जीरा पाउडर अभी अभी ऐड किया है, जो मैं आपको दिखाना भूल गई हूँ। सो अलग से मैं आपको बता देती हूँ। मैंने इसमें थोड़ा सा धनिया और जीरा पाउडर मिक्स करके जो मैं घर पे बनाती हूँ वो थोड़ा सा ऐड किया है। और लास्ट में ऐड करूँगी मैं ऊपर से हरा धनिया। और मैं वापस बता देती हूँ, अगर किसी को मूंगफली या शींगदाना, जिसे गुजरात में शींगदाना कहते हैं, हिंदी में मूंगफली कहते हैं, उसका अगर चूरा डालना है क्रश करके वो भी डाल सकता है। लेकिन कब डालना है? जब तेल डालना है और हरी मिर्ची डालनी है उससे पहले डालना है, तेल में या घी में, राइट। एंड देन आपको मिर्ची डालनी है। या फिर आप अगर पूरी मूंगफली डालना चाहते हैं तो भी डाल सकते हैं, लेकिन तभी डालना है जब आप तेल डालेंगे। उसके बाद ज़ीरा डाल के डायरेक्ट आपको मूंगफली डालनी है एंड देन आपको इसमें ग्रीन चिली डाल के बाकी का प्रोसेस पूरा करना है। सो ये अभी हाफ कुक हो चुका है। जैसे ये पूरा कुक हो जाता है, आई विल शो यू कैसा लगता है बनने के बाद। वो बहुत टेस्टी लगता है गाइस, और इसको आप दही के साथ खा सकते हो या आप ऐसे भी खा सकते हो, बहुत टेस्टी लगता है। सो मैं इसको खाने वाली हूँ ऐसे ही, मैंने दही नहीं मंगाई है। और चलो दिखाती हूँ आपको कंप्लीट होने के बाद। सो गाइस ये अब फुल कुक होने ही वाला है बस। सो इसीलिए मैंने इसमें धनिया ऐड किया है, और धनिया ऑप्शनल है। मुझे बहुत अच्छा लगता है सब चीज़ों में धनिया, इसलिए मैं हमेशा डालती हूँ। सो इस तरह से ये बन के तैयार हो गई है। और थोड़ी थोड़ी नीचे चिपकी हुई है अभी, मुझे और थोड़ा 5 मिनट चलाना पड़ेगा, बट ये ऑलमोस्ट रेडी है। और इस तरह से आप आपके व्रत वाले दिन इस तरह से आप खिचड़ी बना सकते हो साबूदाने की, और एंजॉय कर सकते हो उसको कर्ड के साथ या फिर ऐसे ही। सो ये मेरी खिचड़ी बन के तैयार है। अब मैं इसे बैठ के खाऊंगी माय यमी यमी साबूदाने की खिचड़ी। आई एम रियली रियली हंग्री। सो नाउ आई एम गोना एंजॉय दिस and you guys enjoy my rest of the vlog. Love you. Love this khichdi, so I'm gonna share this khichdi with him. बाबू कहाँ बैठोगे? आगे बैठोगे? जाओ, enjoy. Thank you. You love it? ये इसका स्टाइल है बैठ के खाने का गाइस। ऐसे खाता है ये। क्या कर रहा है बाबू? कैसा बना है बाबू? यम है? Yeah. गाइज वेलकम बैक टू माई चैनल एंड कैसे हैं आप लोग? और वेरी हैप्पी अहोई अष्टमी। आज अहोई अष्टमी है। आज जैसे करवा चौथ के दिन बिना पानी के व्रत रखा जाता है पतियों के लिए, सो ऐसे ही बिना पानी के व्रत रखा जाता है आज बच्चों के लिए। मतलब आज के व्रत में इतना डिफरेंस है, जैसे मैंने बताया आपको अभी खिचड़ी बनाते हुए, दैट वी कैन हैव टी एंड फ्रूट्स एंड ऑफ कोर्स साबूदाने की खिचड़ी एक्सेट्रा, यू नो।
बट वी कैन नॉट ड्रिंक द वाटर। जैसे तारे निकल आते हैं शाम को, वैसे उनको पूजा करके अर्घ दे के अहोई माता की पूजा की जाती है। कुछ मीठा बनाया जाता है बच्चों के लिए, मतलब ऑल इन वन। ये मतलब कंक्लूजन ये है कि बच्चों के लिए रखा जाता है। और सभी मॉम्स को मेरी तरफ से हैप्पी अहोई अष्टमी। मॉम्स को, मम को, मम्मी को, माँ को, जो भी आप पुकारते हैं, सो सभी माओ को, सभी मम को, सभी मम्मीज़ को हैप्पी अहोई अष्टमी फ्रॉम इंडियन यूट्यूबर रुचि। और जस्ट अभी नहा के बैठी हूँ, शैम्पू करके आई हूँ और सारा काम फिनिश किया। आज बहुत सारा काम किया है। गिव मी अ मोमेंट, आई टॉक टू यू। यस, मैं गई थी लेने के लिए ये, एक्चुअली पानी नहीं पी सकते इसलिए विवेक मेरे लिए लेके आए हैं वाटरमेलन। सो इससे थोड़ा सा ये दिस फ्रूट इज़ क्वाइट वाटरी, आप सबको पता होगा वाटरी होता है बहुत ज़्यादा। सो ये मेरे लिए लेके आए वो। सो मैंने सोचा थोड़ा खा लिया जाए बिकॉज बहुत प्यास लग रही है, गर्मी काफ़ी है यहाँ पे। इट्स यम। सो मॉर्निंग से आई वॉज वेरी बिजी। विवेक मुझे डांट रहे थे कि इतना सारा काम क्यों निकाला, तुम्हारा फास्ट है और तुमने इतना सारा काम निकाल लिया, क्योंकि मैंने बहुत सारा काम निकाल लिया था। आज मैंने कपड़े धोए वॉशिंग मशीन में, थोड़ी सर्दी हो गई है। और दिवाली की सफाई जो मेरी चल रही है तो थोड़ी सी बाकी है, मतलब थोड़ी सी नहीं, काफ़ी सारी बाकी है। उस दिन मैंने किया था सिर्फ ब्लू वाला रूम और किचन थोड़ा बहुत किया था और ड्राइंग रूम किया था। सो आज हमने किया स्टोर रूम, मैंने दिखाया आपको, स्टोर रूम क्लीन कर दिया है। सो वो भी मतलब अकेले हाउस हेल्पर पे नहीं छोड़ सकते, थोड़ा मैंने उसके साथ किया और थोड़ा उसने किया। थैंक्स टू विवेक। बहुत प्यास लग रही थी गाइस, बट मैं हर आधे पौने घंटे पे थोड़ा थोड़ा वाटरमेलन खा रही हूँ, तो आई एम फीलिंग सेटिस्फाइड, क्योंकि ये फ्रूट काफ़ी वाटरी होता है। वेल, स्टोर रूम साफ़ किया, इन लोगों के लिए दाल चावल बनाए और मेरे लिए बनाई साबूदाने की खिचड़ी, और बहुत यमी बनी थी। अभी को इतनी पसंद आई कि उसने आज लंच नहीं किया, उसने साबूदाने की खिचड़ी खाई है मेरे साथ। सो मॉर्निंग से मेरा ये रूटीन रहा है। और राइट नाउ मैं पहन के बैठी हूँ ये पंजाबी सूट, सलवार वाला सूट है, ये सलवार है इसकी। ओ गॉड, वाटरमेलन में जा रहा है मेरा कुर्ता, ये रखा है मेरा वाटरमेलन। सो ये पहन के रखा है। शाम को आई डोंट नो, अगर मन किया तो साड़ी चेंज करूँगी पूजा करने से पहले। और जैसे करवा चौथ माता का कैलेंडर लगाते हैं, ऐसे ही अहोई माता का कैलेंडर होता है। जिन लोगों को नहीं पता उन्हें बता देती हूँ। वैसे नॉर्थ इंडियन तो सभी जानते होंगे कैसे रखा जाता है, क्या किया जाता है। आज के दिन बनता है बच्चों के लिए कुछ मीठा। सो मैं बनाने जा रही हूँ हलवा। कल मैंने मेरी मम को फ़ोन किया था, यस मैंने मेरी मॉम को फ़ोन किया था। आप लोगों को जैसे पता है, लाइव में बात हुई है कई बार कि मॉम के साथ मेरे इतने रिलेशन नहीं थे विवेक के साथ वेडिंग के बाद, बट नाउ शी टॉक्स टू मी। सो आज मैंने उनको कॉल किया था कि कैसे करते हैं करवा, मतलब सॉरी, अहोई अष्टमी एंड ऑल, और क्या बनाते हैं मीठे में। सो मतलब वैसे तो मैं करती हूँ हर साल, लेकिन मम्मी से बातचीत शुरू हुई तो मैंने एडवांटेज ले लिया मम्मी से बात करने का। सो उन्होंने मुझे बताया कि कुछ भी मीठा बना लो, मीठी पूरी बना लो गुड़ वाली, या हलवा बना लो। तो आई थिंक हलवा मेरे लिए ईजी रहेगा, सो आई विल मेक दैट। एंड साथ में बनेगी कोई सब्जी एंड आई थिंक पूरी, रायता। अच्छा खाना बनता है, मतलब ये भी हमारे यहाँ बहुत बड़ा त्यौहार माना जाता है। दिल्ली साइड में बहुत बड़ा त्यौहार माना जाता है ये। सो ये सब बनेगा और होगी माता की पूजा, अहोई माता की पूजा होगी। जैसे करवे में पानी रख के करते हैं, ऐसे ही करवे में पानी रख के करते हैं। और उसमें करवा चौथ में चंदा को जल देते हैं, इसमें स्टार्स को जल देते हैं। जैसे तारे निकल आते हैं तो उनको जल दे के देन फिर पानी पीते हैं और देन फिर खाना खाते हैं बाद में। सो ये है हमारा त्यौहार, बच्चों के लिए रखा जाता है। और कुछ नॉर्थ इंडियंस लड़कों के लिए रखते थे पहले। वैसे ये फास्ट जो है पहले लड़कों के लिए रखा जाता था, जिनके बेटे होते थे वो लोग रखते थे, बट अब ज़माना चेंज हो गया है। और इट्स गुड, बच्चे तो बच्चे होते हैं, लड़का हो या लड़की हो। सो सभी लोग अब जिनकी बेटियां हैं और बेटे नहीं हैं वो उनके लिए भी रखते हैं। और मैं भी रखती थी पहले जब प्रिशा थी और अभी नहीं था, सो मैं भी रखती थी। सो उनकी लंबी उम्र के लिए और उनके सुख के लिए कि वो सुखी रहे हमेशा, उसके लिए रखा जाता है। सभी मम्मियाँ रखती हैं। और हमारे नॉर्थ इंडिया में जो चांदी का मोती होता है ना, हर औरत, मतलब सब तो नहीं करते होंगे शायद, लेकिन मेरे घर में मैंने ऐसे देखा है, मम्मी हर साल अहोई अष्टमी पे एक चांदी का मोती खरीदती थी, एक या दो आई थिंक,
और उससे माला बनाती थी, मतलब माला, एक ही माला उन्होंने डोरी की बना के रखी थी। हर साल उसमें 2-2 मोती डालती थी। जब तक भैया मेरा बड़ा हुआ वो माला पूरी भर चुकी थी, चांदी के मोती की माला। मेरा हाथ दुख रहा है, मैंने सेल्फी स्टिक पकड़ी हुई है। और बीच में मम्मी ने जो लॉकेट था वो बड़ा सा डाला था चांदी का, बहुत ब्यूटीफुल सा। ये है त्यौहार हमारा, ये बहुत बड़ा त्यौहार है। दिल्ली साइड में सभी लोग करते हैं, नॉर्थ इंडियंस। यहाँ गुजरात में और बाकी अदर स्टेट्स में नहीं पता होगा, इसलिए मैंने डिटेल में बताया। और यस, शाम को क्या बनाऊँगी पता नहीं मुझे, देखती हूँ क्या बनाती हूँ, जो विवेक बोलेंगे बना दूँगी। हलवा तो बनाने वाली हूँ, पूरी भी बनाने वाली हूँ, बाकी आई डोंट नो क्या बनाऊँगी। ये था मेरा दिन, और अब करते हैं आगे के काम। फ़िलहाल मैंने पहना है ये सूट, और शाम को या तो यही पहन के रखूँगी, थोड़ा सा तैयार हो जाऊँगी, बस अभी तैयार नहीं हुई हूँ मैं, ऐसे ही हूँ बस नहा के। शाम को थोड़ा सा रेडी हो जाऊँगी, कुछ भी हल्का सा मेकअप करके। चलो तो थोड़ा सा आराम कर लेती हूँ। मन कर रहा है थोड़ा सा सो जाऊँ, और थोड़ी सी एडिटिंग भी बाकी है, यस मुझे वो भी करनी है। अभी बाजू के रूम में है, कुछ देख रहा है फ़ोन में, और विवेक गया है प्रशा को ट्यूशन रखने के लिए। ये है मेरे घर का सीन। चलो मिलते हैं थोड़ी देर के बाद। इवनिंग गाइस, सो गई थी मैं, 1 घंटा जैसा सो गई थी, और अभी टाइम हुआ है 5:30 बजे का। बनाइए चाय अभी के लिए और मेरे लिए। जा रही हूँ चाय पीने के लिए, और देन लगाएंगे हम कैलेंडर, और बनाऊंगी खाना। आज बनेगा हलवा, और साथ में क्या बनेगा देखती हूँ, दिखाऊंगी आपको जो भी बनाऊंगी। जल्दी चाय बना, मेरे फ्रेंड्स में से बूम पा रहे हैं। फ्रेंड्स बुला रहे हैं खेलने के लिए। मैं बाद में हाय करो। नहीं, चाय पी के जाओ। हाय। आज मैंने मेरे कपलू के लिए फास्ट किया है, मेरे कपलू और मेरी प्रिशा के लिए। चलो चाय पी लेते हैं, क्योंकि लेट हो रहा है, मुझे तैयार भी होना है और पूजा भी करनी है। स्टार देख के फिर पानी पीना है। देखो ये मेरे बेटे ने यहाँ पे एक कार्टन पड़ा हुआ था, थोड़ा छोटा सा डब्बा पड़ा था गत्ते का, उसमें उसने ऐसे ना ये प्लास्टिक की, यहाँ ना पिजन्स बहुत हैं, देखो आप पिजन्स कितने हैं यहाँ पे, बहुत पिजन्स है। आई होप आपको दिख रहा होगा, बहुत सारे पिजन्स हैं यहाँ। मेरे बेटे ने आज इसमें अपने आप से पता नहीं दोपहर को बैठ के क्या कर रहा था जब मैं सोई हुई थी। इसने इसमें देखो ये छोटी सी एक कटोरी फिक्स की है इस गत्ते के डब्बे में, और बांध दिया है इसको ग्रिल के साथ डब्बे को, और इसमें फ़िक्स की कटोरी जिसमें रखे हैं राइस पिजन्स के लिए। इतना स्वीट हार्ट है गपलू उसने लगा दिए हैं, और बड़ा खुश हो रहा था कि अब पिजन्स इसमें से खाएंगे, और कब आएंगे मम्मा कब आएंगे। मैंने उसको बोला थोड़ा टाइम लगेगा बेटा, आपने अभी अभी रखा है तो आएंगे। ही इज़ वेटिंग कि इसमें कब आए, और इसने ग्रिल से बांध दिया हुआ है। आज इसको ऐसे ही रखने वाला है, और उनका घर भी बनाने वाला है। मुझे बोल रहा था उनका घोंसला बनाऊँगा मैं मम्मा। ये देखो कितना प्रीटी लगाया हुआ है इसने, माई बॉय। तैयार हो गई हूँ मैं पूजा करने के लिए, और इसी ड्रेस में पूजा कर रही हूँ। विवेक बोल रहे हैं कि अच्छी लग रही है ये ड्रेस, सिल्क की ड्रेस है, देख सकते हो आप, एकदम फेस्टिव वेयर काइंड ऑफ ड्रेस है। मैं आपको ट्राइपॉड पे फिक्स करके दिखा दूँगी पूरा ड्रेस। तैयार हो गई हूँ मैं, ज़्यादा कुछ नहीं किया, स्किन पे कुछ भी नहीं अप्लाई किया है। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि मैं रोज़ मेकअप में आती हूँ, इट्स नॉट लाइक दैट गाइज। अजान चल रही है, मैंने कुछ भी अप्लाई नहीं किया है, स्किन पे कुछ भी अप्लाई नहीं किया है, सिर्फ आईलाइनर लगाया है विंग वाला, और बिंदी, और ये लिपस्टिक चेंज की है मैंने, और ये ब्लू हेवन की लिपस्टिक लगाई है। मैं आपसे 5 मिनट की बात करती हूँ, अजान चल रही है। अजान चल रही थी इसलिए 2 मिनट के लिए कैमरा बंद किया था। मैंने कुछ भी अप्लाई नहीं किया हुआ है, कुछ भी अप्लाई नहीं किया स्किन पे, कोई बीबी क्रीम भी नहीं लगाई है, सीसी क्रीम भी नहीं लगाई है। सॉरी मेरा कैमरा हिल रहा है, ओ माय गॉड। नथिंग आई हैव अप्लाइड टू माई फेस, सिर्फ आईलाइनर लगाया है विंग्स वाला, काजल लगाया है, और बिंदी लगाई है बड़ी वाली, जैसे आप लोग बोलते हैं, मुझ पर अच्छी लगती है। और ये हल्का सा ब्राउनिश शेड लगाया है, मरून और ब्राउनिश मिक्स है समथिंग, डिवाइन शेड है ये, डिवाइन के क्या नाम है इसका, डिमोर समथिंग शेड है, कलर बार का। और पहना हुआ है ये कुर्ता सलवार, इसकी चुन्नी पे गोटा लगा हुआ है, देखो गाइस बहुत प्यारा गोटा है, और पूरा सिल्क का कुर्ता सलवार है, बिल्कुल पंजाबी स्टाइल कुर्ता सलवार है, और सिल्क का है ये पूरा, ये कपड़ा भी पूरा सिल्क का है। और इसका बैक भी बहुत अच्छा है इस ड्रेस का, इसके ड्रेस के बैक पे भी पूरा पैच वर्क है बैक साइड में।
इट्स अप्रॉक्स आई थिंक 6:30 समथिंग, 6:30 का टाइम है। सो ये टाइम है पूजा करने का। मैं करवा चौथ के दिन एक्चुअली लेट हो गई थी पूजा करने में। सो अभी मैं जाऊँगी, पहले पूजा करूँगी, बाद में मैं हलवा बनाऊँगी और पूरी बनाऊँगी बच्चों के लिए। सो मेरी चाय वाय सब हो गई है, अभी नीचे खेलने चला गया है और मैं अब जाती हूँ और कैलेंडर लगाती हूँ सबसे पहले और देन करेंगे हम लोग पूजा। सो मेरा ये फाइनल गेटअप है। ये कुर्ता सलवार पहना हुआ है, देखो आप, इट्स पंजाबी काइंड ऑफ सूट, पूरा सिल्क का सूट पहना है सिल्क का ये। सो इसीलिए मैंने चेंज नहीं किया। विवेक बोले इट्स लुकिंग गुड, ऑलरेडी सिल्क का है, सो काफ़ी फैंसी लग रहा है। सो चलो करते हैं पूजा अहोई माता की। अष्टमी का व्रत संतान की उन्नति, प्रगति और दीर्घायु के लिए होता है। यह व्रत कार्तिक कृष्ण पक्ष की अष्टमी को किया जाता है। जिस दिन दीपावली होती है उसके ठीक एक सप्ताह पूर्व उसी दिन को अहोई अष्टमी पड़ती है। प्राचीन समय की बात है, किसी स्त्री के 7 पुत्रों का भरा पूरा परिवार था। कार्तिक मास में दीपावली से पूर्व वह अपने मकान की लिपाई पुताई के लिए मिट्टी लाने जंगल में गई। इसलिए एक जगह से मिट्टी खोदने लगी। वहां सेई की मान थी। अचानक उसकी कुदाली सेई के बच्चे को लग गई और वो तुरंत मर गया। यह देख स्त्री दया और करुणा से भर गई, किंतु अब क्या हो सकता था। वो पश्चाताप करती हुई मिट्टी लेकर घर चली गई। पसीने आ गए। सो हो गई हम लोगों की पूजा और कहानी कहते हैं इसमें भी, जैसे करवा चौथ में कहानी कहते हैं ऐसे ही इसमें भी कहानी कहते हैं। सो जस्ट कहानी बोली और कहानी कुछ ऐसे है, जैसे मैंने थोड़ा सा तो आपने सुन लिया होगा। एक औरत थी जिसके 7 लड़के थे और दिवाली से पहले वो अपने घर की लिपाई पुताई के लिए, जैसे पुराने ज़माने में मिट्टी के घर होते थे, आप लोग हमेशा बोलते हो कि कहानी ज़रूर बताओ। तो आज मैं आप लोगों को कहानी बता रही हूँ। तो उस औरत के 7 बेटे थे और दिवाली से पहले वो गई थी जंगल से मिट्टी लाने के लिए अपने घर की लिपाई पुताई के लिए। जैसे हम लोग सफाई करते हैं, सो पुराने ज़माने में लोग मिट्टी के घरों की लिपाई पुताई करके सफाई करते थे। सो वहाँ वो लेने गई और जब वो मिट्टी खोद रही थी ना कुदाली से, वो कुल्हाड़ी क्या बोलते हैं, सो एक सेई के बच्चे को लग गई और सेई का बच्चा मर गया। सो वो बेचारी बड़ी दुखी हुई और अपने घर पे आ गई और घर पे आके उसे पश्चाताप हुआ, लेकिन क्या हो सकता था ना, बच्चा तो मर चुका था। सो 1 साल के अंदर अंदर उसके 7 बच्चे मर गए। देन उसने किसी के सामने कन्फेस किया कि भाई ऐसे ऐसे मैंने कोई पाप नहीं किया है, लेकिन एक दिन ऐसा हुआ था, मैं मिट्टी लेने गई थी और सेई का बच्चा मर गया था, मेरे 7 बच्चे मर गए। सो उस औरत ने उसे बोला कि भाई आपने जो है अपना अपराध जो है, अपना क्राइम, अपना जो आपसे गलती हुई है वो आपने स्वीकार कर लिया, तो आधा पाप तो आपका धुल गया। उस औरत ने
सोस औरत ने बोला उस लेडी को, बहुत सिंपल वर्ड्स में आपको समझा रही हूँ। सोस औरत ने बोला उस लेडी को कि भाई आप अष्टमी के दिन माँ भगवती की पूजा करो और इस तरह से आप व्रत करो और आपको भगवान ज़रूर माफ़ करेंगे, माता ज़रूर माफ़ करेंगी। सो उन्होंने उस तरह से व्रत किया, पूजन किया और वापस से उन्हें 7 पुत्रों का जन्म उन्होंने दिया। सो इस तरह से ये कहानी है। और लास्ट में फिर बोला जाता है कि अहोई माता हमारे भी बच्चों की इसी तरह से रक्षा कीजिएगा, हमेशा उनकी रक्षा करना, उनको प्रगति देना, उनको लाइफ में जो वो चाहते हैं वो अचीव करें, आशीर्वाद देना, उनकी सदा रक्षा करना। सो ये त्यौहार है बच्चों के नाम। सो जस्ट मैंने पूजा की है और आपको पूरी कहानी सुना दी। मैं पूरी नहीं सुना पाई इसलिए अभी सुना दी। और अब मैं मूव करी हूँ किचन में। कुछ भी नहीं बना है गाइस, ना हलवा बना है ना कुछ बना है। तो चलो किचन में चलते हैं, जल्दी जल्दी रश करते हैं और बनाते हैं सब। और ऐसे मैंने सिर पे पल्लू डाल के पूजा की थी, ऐसे ही की जाती है वैसे पूजा वगैरह। सो चलो चलते हैं, काम करते हैं किचन में।